اتوار صبح 9:45 ریڈیو کشمیر سری نگر جموں اور لیہ اسٹیشنوں سے ایک ساتھ نشر ہو رہا ہے ہفتہ وار پروگرام جے کے بینک ڈائری. تذکرائے روز و شب اور فکر زندگی فکر زندگی جے کے بینک ڈائری جے کے بینک ڈائری جے کے بینک ڈائری جے کے بینک ڈائری 14 جولائی 2019 اور جے کے بینک ڈائری کا 931 شمارہ لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر. اس گلشن میں ہم نے بھی اپنا آشیاں سنبھالا ہے, سجا کر خواب اپنوں کے کئی تعمیر بنائے ہیں. جے کے بینک کا خلوص و پیار برا سلام اپنے سبھی سننے والوں کے نام. ریاست جموں کشمیر مذہبی عقیدت اور رواداری کی ایک ایسی مثال ہے جو پوری دنیا میں کہیں اور نہیں ملتی. اسی عقیدت اور رواداری کا جذبہ لیے جے اینڈ کے بینک اپنے سماج میں ہمیشہ سے اپنا ایک الگ کردار نبھا رہا ہے. جے اینڈ کے بینک اسی سماج کا ایک نہایت اہم رکن ہے, جس سماج میں لوگوں کی بہت ساری امیدیں اس سے وابستہ ہیں. اپنی سماجی ذمہ داری کا گہرا احساس لیے یہ بینک اپنے خدمات کا دائرہ وسیع سے وسیع تر کر رہا ہے. کوئی عرس پاک ہو یا کوئی پوتر میلہ, مندر کا سفر ہو یا مسجد کی طرف دوڑ, کوئی پرارتھنا, کوئی یاترا یا حج مبارک کی سعادت ہو, جے اینڈ کے بینک ہر عقیدت, ہر بلیف, ہر مسافر, ہر مہمان کو سلام پیش کرتا ہے. دوستو, آج کل ہماری ریاست ایک طرف شری امرناتھ جی کی پوتر یاترا کے لیے غیر ریاستی مہمانوں کا خیر مقدم و استقبال کر رہی ہے, تو دوسری طرف ہماری ریاست کے ہزاروں لوگ حج بیت اللہ کے لیے جا رہے ہیں. اس سلسلے میں جے اینڈ کے بینک مذہبی رواداری, مہمان نوازی اور عقیدت و احترام کی ذمہ داری کو کس طرح نبھا رہا ہے, اس ضمن میں بات کر رہی ہیں جے اینڈ کے بینک پریزیڈنٹ اسٹریٹجی اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی سپرویژن اینڈ کنٹرولز اور چیف فائنینشل آفیسر رجنی سراف. جموں اینڈ کشمیر بینک ایک ایسا بینک ہے جو لداخ, جموں اور کشمیر کے لوگوں کو کیٹر کرتا ہے, نہ ہی جے این کے لوگوں کو بٹھیے جے این کے باہر بھی کیٹر کرتا ہے, پر ہمارا فرسٹ پریفرنس لیتی ہے اپنی اسٹیٹ کے لوگوں کو, چاہے وہ یہاں ہماری اسٹیٹ میں آ رہے ہوں یا ہماری اسٹیٹ سے باہر جا رہے ہیں, ان کو ہر قسم کی فیسلٹی دینی. جیسے کہ آپ نے سنا ہے آج کل امرناتھ کی یاترا کھلی ہے جو 1 جولائی سے 15 اگست تک کھلی ہے. اس دوران جو بھی وزٹر ہماری اسٹیٹ میں آ رہا ہے وہ ہمارا کسٹمر ہے, وہ ہمارا مہمان ہے. ان کے آنے کی خوشی کے لیے ان کی یاترا سفل رہے, ان کی یاترا سکسیسفل رہے, ہم جو کچھ بھی ہو سکتا ہے کنٹریبیوٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے ہی یاترا کھلنے کے اناؤنسمنٹ ہوئی, ہم نے اپنی 90 برانچوں میں اس کی رجسٹریشن کھول دی. 70,000 کے آس پاس ہم نے رجسٹریشن کیا. ہم چاہتے ہیں ہماری اسٹیٹ میں زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں, ہماری اسٹیٹ کی اکانومی بڑھے, ان ٹرن ہمارے بینک کی اکانومی بڑھے گی. ہم نے اپنی اسٹیٹ میں 2 ATMs پہلگام روٹ میں لگائے ہیں اور 1 ATM ہم نے بالٹل میں لگایا. سو ان کو ہم نے کھلے دل سے, محبت سے ویلکم کیا اپنی اسٹیٹ میں. اسی پرکار ہماری اسٹیٹ میں اندازن 12,000 لوگ اس پوتر ماس میں مکہ اور مدینہ کی ہولی سٹی میں حج کرنے جا رہے ہیں. جتنا ہی ہم ویلکم کرتے ہیں آنے والے ٹورسٹ کو اور پلگرمز کو, اتنا ہی ہم یہاں سے جانے والوں کو پیار سے, خوشی سے بھیجتے ہیں کہ وہ خوشی خوشی جائیں, ان کی یاترا سفل ہوئے اور ویسے ہی خوشی خوشی وہ واپس گھر لوٹیں. جیسے کہ حج کے جانے والے لوگوں کے لیے ایک ملٹی کرنسی ٹریول کارڈ لانچ کیا ہے, جس میں پری پیڈ ہے, لوڈڈ ہے سعودی ریال, US ڈالرز, یورو اینڈ برٹش پاؤنڈ. یہ بھی فیسلٹی رکھی ہے کہ ان کے ایکسچینج ریٹ لاک ہو جائیں تاکہ اکانومی آگے نیچے بڑھے, ان کے ریٹس فکس ہو جائیں. ویسے ہی ہم نے ان کے لیے ایک سم کارڈ بھی رکھا ہے, موبیلٹی جس سے ان کی بنی رہے. جے کے بینک نے ATM انسٹال کیا ہے ایئرپورٹ پر, ڈپارچر ٹرمینل پر, تاکہ جو لوگ جا رہے ہیں یہاں سے دہلی یا نیکسٹ ایئرپورٹ تک, ان کو انڈین کرنسی کی ضرورت ہے, وہ اپنے ATM سے پیسے نکال سکتے ہیں. ایک چھوٹا سا ٹوکن ہے ہینڈی بیگز کے طور پر, اٹس اے اسمال تھنگ, کہنے میں صرف ہینڈی بیگ ہے پر اس میں وہ اپنی منی
फोन, पासपोर्ट एक्सेट्रा रख सकते हैं जो उनके साथ हैंडी रहेगा और उनके को रहेगा कि जेके बैंक अभी भी हमारे संग है। वैसे ही हमने अपने हाजीज को डेबिट कार्ड्स दिए हैं जो इंटरनेशनल अनेबल्ड हैं। वैसे ही हमने ब्रांचों में अबंडेंट अमाउंट ऑफ रियाद अवेलेबल रखा है। जेके बैंक ने कोशिश की है कि जो भी हमारी स्टेट से हज के लिए जा रहे हैं, वेदर वो हमारे कस्टमर्स हैं कि नई कस्टमर्स हैं, पर हैं तो हमारी स्टेट के, वो आराम से उनको सब फैसिलिटीज प्रोवाइड कर सके। कब तक चलाएंगे जनाब? अब तो आप भी रिटायर हो गए, इसे भी कर दीजिए। नए के लिए बजट नहीं है। अरे आपने जेएनके बैंक टू व्हीलर फाइनेंस के बारे में नहीं सुना? इसमें कोई भी नए टू व्हीलर जैसे स्कूटर, स्कूटी, मोटरसाइकिल्स, मोपैड्स, बैटरी ऑपरेटेड स्कूटर्स वगैरह पर 100% फाइनेंस मिल रहा है। 100% फाइनेंस, मोर देन 100% हैप्पीनेस। दीगर मालूमात के लिए कॉल करें 1-800-1800-234 या विजिट करें www.jkbank.com। जेएनके बैंक, सर्विंग टू एम्पावर। खास और मशहूर अवामी जगहों पर नकद रुपए की आसान रसाई मुमकिन बनाने के लिए जम्मू कश्मीर बैंक आए दिनों कई मिसाली इकदामात उठा रहा है। इसी पेश रफ्त में 9 जुलाई 2019 को श्रीनगर के शेखुल आलम बैनुल अक्वामी हवाई अड्डे की इमारत के डिपार्चर एरिया में एक नया एटीएम नस्ब किया गया। इस ऑटोमेटेड टेलर मशीन का मकसद श्रीनगर से रुखसत हो रहे मुसाफिरों को बर वक्त कैश सहूलियात बहम रखना है। इस एटीएम का इफ्तिताह मुश्तरका तौर जेएनके बैंक के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर राजेश कुमार छिब्बर और डायरेक्टर श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट आकाशदीप माथुर ने किया। इस मौके पर एसएसपी श्रीनगर एयरपोर्ट हरमीत सिंह मेहता, जेएनके बैंक प्रेसिडेंट मोहम्मद यूनिस पट्टू, वाइस प्रेसिडेंट सुशील कुमार गुप्ता, जोनल हेड सईद रईस मकबूल, क्लस्टर हेड मुश्ताक अहमद और बैंक के कई दीगर अफसरान मौजूद थे। लोगों को हर मुमकिन रोजमर्रा की बैंकिंग सहूलियात और कैश की बरवक्त फराहमी हमारी अवलीन तरजीहात में है और एयरपोर्ट की टर्मिनल बिल्डिंग में एटीएम की तनसीब से हवाई जहाज से सफर कर रहे मुसाफिरों को फायदा पहुंचेगा। इन बातों का इजहार जेके बैंक के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर राजेश कुमार छिब्बर ने किया। उन्होंने मजीद कहा कि जेके बैंक अपने ग्राहकों को अपने एटीएम नेटवर्क के जरिए आसान बैंकिंग सहूलियात फराहम करने का वादा बंद है। एयरपोर्ट पर एटीएम की तनसीब पर इत्मीनान का इजहार करते हुए डायरेक्टर श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने बैंक की इन काविशों की सराहना की और कहा कि इस एटीएम से मुसाफिरों के साथ साथ एयरपोर्ट में काम करने वाले मुलाजमीन भी मुस्तफीद होंगे। अपनी कोशिशों में परवाज और खदमात के दायरे को वसी करते हुए जेएनके बैंक ने 10 जुलाई को आर्मी कंटोनमेंट एरिया लेह में फायर एंड फ्यूरी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में एक जदीद तर्ज के एटीएम का इफ्तिताह किया। असिये बने थमा रियासत दे लोके दी सेवा च समर्पित, रियासत दा सबने थमा बटादारा ते परोसे दा वादा, जम्मू एंड कश्मीर बैंक। समीन एक जरूरी इतला उन कस्टमर्स और जेएनके बैंक खातेदारों के लिए जिन्हें मुख्तलिफ सोशल वेलफेयर स्कीमों की वसातत से माली इमदाद मिल रही है। सामीन, अगर किसी ग्राहक ने 3 महीने से ज्यादा अरसे से अपने अकाउंट में डेबिट ट्रांजैक्शन नहीं की है, यानी अपने अकाउंट से पैसे नहीं निकाले हैं, तो बराए करम 31 जुलाई से पहले पहले अपना कोई भी शिनाख्ती कार्ड समेत अपनी बैंक शाख पर आज खुद जाएं, बसूरत दीगर ऐसे अकाउंट इनएक्टिव यानी गैर फाल हो जाएंगे। दोस्तों, 3 जुलाई को जेएनके बैंक के साबिक चेयरमैन मुंशी गुलाम हसन 92 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। अपने साबिक चेयरमैन मुंशी गुलाम हसन की वफात पर जेएनके बैंक ने अपने गहरे रंजो गम का इजहार करते हुए मरहूम की बैंक के तई खदमात को खराज तहसीन पेश किया। लवाहकीन से ताजियत का इजहार पेश करते हुए बैंक के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर राजेश कुमार छिब्बर ने कहा कि अपने साबिक चेयरमैन मुंशी गुलाम हसन के इंतकाल की खबर सुनकर मैं इंतहाई रंजीदा हूँ। उन्होंने कहा कि मैं अपनी तरफ से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और जेएनके बैंक की पूरी फैमिली की जानिब से लवाहकीन को इजहार तजियत व तसल्लियत पेश करता हूँ। साल 1988 में मुंशी गुलाम हसन की सरपरस्ती में जम्मू कश्मीर बैंक ने अपनी गोल्डन जुबली मनाई और अपने 50 बरस मुकम्मल होने के बाद ही इस बैंक ने तरक्की और कामयाबियों का एक नया सफर शुरू किया। दोस्तों, हाल ही में हज बैतुल्ला की जियारत के लिए सफरे महमूद पर जा रहे हाजी साहिबान की आसाइश व सहूलियत के लिए जेएनके बैंक ने अपने मल्टी करेंसी ट्रैवल कार्ड को चंद नहायत उम्दा और फायदेमंद इजाफी फीचर्स के साथ पेश किया।
आजमीन हज के लिए जेएनके बैंक की इस निराली पेशकश के बारे में बात कर रहे हैं एग्जीक्यूटिव मैनेजर डिजिटल प्रोडक्ट्स नवीद जरगर। जेएनके बैंक ने अक्टूबर 2018 में एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया वो अपने उन कस्टमर्स के लिए जो बाहर काफी ट्रैवल करते हैं अब्रॉड जाते हैं और हज या उमराह ट्रैवलर्स के लिए। इस प्रोडक्ट का नाम जेएनके बैंक मल्टी करेंसी ट्रैवल कार्ड है। ये एक प्रीपेड डेबिट कार्ड जहां की कस्टमर्स मल्टीपल करेंसीज लोड कर सकते हैं इस कार्ड में एट द सेम टाइम। ये कार्ड्स हमारे फॉरेन एक्सचेंज ब्रांचेस पे अवेलेबल है, श्रीनगर में इंटरनेशनल बैंकिंग डिवीजन में है, पोलो श्रीनगर में है, जम्मू में शालमार रोड जम्मू ब्रांच में है और आईसी बरी बरमना ब्रांच में अवेलेबल है। तो इस कार्ड के मल्टीपल बेनिफिट्स हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप ये कार्ड डॉलर में लोड करें, $1,000 का कार्ड लेते हैं तो उसमें करेंसी फ्लक्चुएशन का कोई इफेक्ट नहीं आता है। दूसरी बात, ये कार्ड को आप मल्टीपल टाइम्स लोड भी कर सकते हैं। जो किट है हमारा ट्रैवल मल्टी करेंसी ट्रैवल कार्ड का, इसमें हम दो कार्ड्स कस्टमर्स को देते हैं, दो कार्ड्स और दो पिन होते हैं। ये इसलिए रखा गया है कि कस्टमर्स जब बाहर ट्रैवल करें, इन केस कस्टमर का एक कार्ड खो जाता है या डैमेज हो जाता है तो एक बैकअप कार्ड भी अवेलेबल होता है। सिंस आजकल हज का टाइम है तो हमने अपने कस्टमर्स के लिए एक एक्सक्लूसिव ऑफर इस कार्ड के साथ स्टार्ट किया है, वेयर इन की जो भी कस्टमर्स ये कार्ड जेएनके बैंक से लेंगे उनको हम एक मोबिली का फ्री इंटरनेशनल सिम इस कार्ड के साथ देते हैं। तो इस सिम के भी मल्टीपल बेनिफिट्स है। पहला है कि आपके पास सिम के साथ सिम का जो नंबर इमीडिएटली दिया जाता है एट द टाइम ऑफ इश्यूएंस ऑफ द सिम, वह वहां सऊदी पहुंच के ये सिम कार्ड को एक्टिवेट करेंगे। वहां इजी एक्टिवेशन पॉइंट्स है एयरपोर्ट्स पे, जिद्दा में, मदीना में, पिलग्रिम हाउसिंग में, मक्का मदीना में, अजीजिया में, एंड ऑल्सो इंडियन हज मिशन ऑफिस जो है जिद्दा में, मक्का में और मदीना में। जब आप वहां जाके इस सिम को एक्टिवेट करेंगे तो आपको 5 मिनट्स ऑफ फ्री टॉक टाइम मिलता है इस सिम के साथ। उसके बाद जब आप ये कार्ड रिचार्ज करेंगे वहां पे सऊदी अरबिया में, विद द फर्स्ट रिचार्ज आपको 2 GB ऑफ फ्री डेटा मिल जाता है इस कार्ड के साथ, फ्री इनकमिंग कॉल्स है कार्ड पे। प्लस जब भी आप रिचार्ज कार्ड को करेंगे आपको बोनस एयर टाइम मिलता है रेंजिंग फ्रॉम 100% to 200%। ये कार्ड वैलिड रहेगा 2-3 साल के लिए और जब भी वो और जाना चाहे या उमरा पे जाए तो सेम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। के सफर में हम सफर हैं आप भी, जिंदगी की इस डगर के राहरव हैं आप भी, एक ख्याल उम्दगी में है तलाशे बेहतरी। दोस्तों गुज़श्ता हफ्ते हमने आपसे पूछा था कि मरकजी सरकार की उस समाजी तहफ्फुज़ स्कीम का नाम क्या है जिसमें 2 लाख रुपए का हज साथी बीमा सिर्फ 12 रुपए सालाना प्रीमियम पर होता है। आपके ऑप्शंस थे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना या प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। इस सवाल का सही जवाब है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। इस जीवन में हमें बहुत सारे ईमेल मौसूल हुए और जिन दोस्तों ने सही जवाब लिख भेजे उनको कुरा अंदाजी के जरिए जब हमने छांटा तो इस हफ्ते इनाम के हकदार पाए कश्मीर डिवीजन से रऊफ अहमद पाला कापरन शुपया, जम्मू डिवीजन से आज का इनाम जीता है विष्णु प्रकाश वार्ड नंबर 4 सांबा जम्मू, और लद्दाख डिवीजन से हमारे आज के विनर हैं शहनवाज अली सांगरा कागिर। आप सबको इनाम बहुत बहुत मुबारक। और अब आज का इनामी सवाल। दोस्तों आपको बताना होगा कि जेएनके बैंक ने अपनी गोल्डन जुबली किस साल मनाई। आपके ऑप्शंस हैं 1978 या 1988। इस सवाल के जवाब हमें 17 जुलाई बुधवार तक पहुंचने चाहिए इस ईमेल आईडी पे। ईमेल आईडी है jkbankdiary@jkbmail.com। इसके साथ ही हमारे आज के जेके बैंक डायरी प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हुआ चाहता है। आज के लिए बस इतना ही, अगले संडे तक खुदा हाफिज़ नासिर। अभी आप सुन रहे थे जेके बैंक डायरी, पेशकश जम्मू कश्मीर बैंक कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट। यही इस बज़्मे यारा में बहुत मिलती है आगाही, मसाइल का तसव्वुर भी मसाइल की शनासाई। ये मकामे हमसरी है और अदाए रहे बरी।
जेके बैंक डायरी, जेके बैंक डायरी।